सब्सक्राइब कीजिए डीटेक चैनल को एंड बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। वेलकम फ्रेंड्स टू दिस डीटेक यूट्यूब चैनल। आज हम आपको दिखाऊंगा कैसे आप अपने पीसी में या फिर लैपटॉप का जो रैम है उसे इंक्रीज कर सकते हो, वो भी एक्स्ट्रा रैम नहीं लगाए बिना। तो इसके लिए आपके पास जो ड्राइव है उसका जो फ्री मेमोरी है उसे आपके रैम के लिए यूज करना होगा। तो उसे कैसे करते चलिए देख लेते हैं। तो इसके लिए आपको सेटिंग्स पे जाना होगा या फिर आप यहाँ पे सर्च पे ऑप्शन पे आके लिखना होगा एडजस्ट द अपीयरेंस एंड परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे यही लिखने पर यहाँ पे देख सकते हो, मेरे जस्ट लिखने के स्टार्ट करने पर ही यहाँ पे वो ऑप्शन आ गया है। मैं इसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आ गया है परफॉर्मेंस का। तो यहाँ पे एडवांस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखिए वर्चुअल मेमोरी 0.096 MB दिखा रहा है, बट आपके मोबाइल पे ये नहीं दिखाएगा शायद। तो इसे चेंज करना है। तो इसे चेंज करने के पहले आपको जान लेना है कि आपके जो पीसी है या फिर लैपटॉप इसका रैम कितना है। अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो इस तरह आपको जान लेना है। तो मेरे जो रैम है वो 4 GB है। तो अगर आपके पास 2 GB है, 3 GB है, तो सॉरी 3 GB तो नहीं होता है, 2 GB है या फिर 4 GB या फिर 8 GB 16 GB है, तो कैसे करते हैं मैं यहाँ पे दिखाऊंगा। आपके पास डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स है तो यहाँ पे टिक रहेगा, तो इसे अनटिक कर लेना है। तो मैं ऑलरेडी यहाँ पे सब कुछ कर चुका हूँ, इसीलिए इस तरह दिखा रहा है। बट आपको किसी एक ड्राइव को सिलेक्ट करना है, मतलब सी ड्राइव को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे कस्टम सेटिंग्स पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे इसके बाद आपको एक कैलकुलेटर ओपन करना है। तो अगर आपके पास 4 GB रैम है तो यहाँ पे लिखना होगा 1024 × 4। तो यहाँ पे दिखाएगा 4096। तो यहाँ पे जो इनिशियल साइज है उसे यहाँ पे 4096 देना होगा। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट टाइम जब आप करोगे तो यहाँ पे ब्लैंक शायद दिखाएगा। तो यहाँ पे जो भी दिखाए तो उसे डिलीट करके 4096 देना होगा। और उसके बाद जो मैक्सिमम साइज होगा उसके डबल होगा। तो यहाँ पे होगा 8192। अगर आपके पास 4 GB का रैम है तो इनिशियल साइज होगा 4096 एंड मैक्सिमम साइज होगा 8192। अगर आपके पास 2 GB का रैम है तो आपका इनिशियल जो साइज होगा 12048 और जो मैक्सिमम साइज होगा इंटू 2 तो वो होगा यहाँ पे दिखा देता हूँ, वो होगा 4096। तो यहाँ पे मतलब आपके पास 2 GB का रैम है तो मैक्सिमम साइज होगा 4096 एंड जो मिनिमम साइज होगा 2048। तो इसके बाद ओके कर देना है और यहाँ पे रिबूट का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो रिबूट का ऑप्शन मिले तो आप उसे रिबूट कर लीजिए। तो आपके जो रैम है वो इंक्रीज हो जाएगा। मतलब आप किसी एप्लीकेशन यूज कर रहे हो जो आपके जो एग्जिस्टिंग रैम है उससे ज़्यादा ले रहा है, तो आपके पास जो फ्री मेमोरी है हार्ड ड्राइव में जो फ्री मेमोरी है तो वो आपके रैम के हिसाब से कम करेगा। इस वीडियो में बस इतना सही। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और भी वीडियो पाने के लिए।